ये बताइए सर, आप कहाँ से हैं? हम डिस्ट्रिक्ट बरेली से हूँ। बरेली से। अच्छा। बदायूं में पोस्टिंग है हमारी। अच्छा, बदायूं में आपकी पोस्टिंग है। तो मैं ये कह रहा था सर, आपने हमारी वीडियो देखी थी हाँ, और आपकी वीडियो जो देख के आपने पूर्ण विश्वास किया और ट्रीटमेंट लेने आई। जी जी तो सर अपनी प्रॉब्लम अपना बता दें। अगर हम बताते हैं तो पेशेंट जो कहते हैं कि तुम अपनी तरफ से बता देते हो। हाँ, हमारे पैर में जो है बहुत दर्द होता है, जी और पैर से दर्द होते होते हमारी कमर में दर्द होता है, जी जी। और यहाँ। और हाँ। पीछे जो है हम जब लेटते हैं जी जी। किसी भी साइड से या सीधे लेटते हैं तो हमें चक्कर आता है, चक्कर आता है। ठीक है। और साइड से लेटते हैं तब भी चक्कर आता है, और वैसे भी चक्कर आता है, जी जी, मैं और बता दूं। दर्द भी होता है। जी जी, मैं बता दूं, इनकी L4-5S बंदा भी हुई है और इन्हें एक पैर में साइट का भी है। नी में दर्द आता है? इनमें नहीं रहता। अच्छा, इनमें नहीं रहता। और ये सर्वाइकल बना हुआ है, इससे इन्हें चक्कर आती हैं। तो सर आपके चक्कर भी ठीक होंगे और आपके ये पैर में साइट का ये भी ठीक होगा। ठीक है सर, लेट जाइए। ये एक मिनट, ये बताइए सर, हमने आपकी बैक एडजस्ट की है। जी जी। क्या आपको ऐसा लगा कि नीचे तक कट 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 खींची है मेरी? हाँ लगा आपको? हाँ, लगा है। आपको लगा कमर खींची? पे भी जो है हाँ हाँ। एकदम झटका सा लगा है बहुत। अच्छा अच्छा अच्छा, वो लगा है। चेक करो, जैसे भी आपको जरूरत हो वैसे बस अभी इस पैर में आता है तुम्हारा?